In this video you will be know about medicine, plant treatment and courses of pharmacy, any type of test which will be educate you. ये हमारा YouTube चैनल का नाम है ना। ये YouTube चैनल का मेरा नाम है डॉक्टर सावंत फार्मेसी, ठीक है। और आज हम पढ़ेंगे कफ के बारे में। क्या खांसी होना, ठीक है, यानी कि बार बार खांसी होना। कभी कभी कहते हैं कि कभी कभी पेशेंट कहता है कि हमको ना खांसी इतना हो रहा है कि उल्टी हो जा रहा है, समझा ना। तो खांसी को हम कैसे इलाज करें, है ना। चलिए हम चलते हैं। खांसी में हमारा जो होता है तुरंत जाते हैं तो हम इलाज करते हैं कि हमारा कफ हो गया है। चलिए सिरप आप जो है सो इसमें से आप ये सिरप ले लीजिएगा, है ना। 10 ml करके आपको सुबह शाम खानी है, ठीक है। तो ये सब जो है फंडा है इसका कि इसको कैसे खाना है, कैसे नहीं खाना है, और हम कैसे इसको मॉनिटर कर सकते हैं। खांसी क्या है, सबसे पहले उसके बारे में हम चलते हैं और उसके बारे में जानते हैं। कफ यानी कि खांसी, यानी कौन सी खांसी। अगर या तो उसको कहते हैं किसी घर तरफ कहता है कुत्ता वाला खांसी, यानी कुकुर खांसी, ठीक है। तो काली खांसी को कहते हैं, ठीक है, जिसको होपिंग कफ के नाम से जानते हैं। बहुत ही ज्यादा खांसी होती है, सूखी खांसी होती है। लेकिन अभी खांसी होना यानी कोरोना को दावत देना। लोग कहते हैं कि तुम्हें कोरोना हो गया, लेकिन बहुत ऐसी चीजें हैं जो आप हमारे वीडियो में जानकारी प्राप्त करेंगे। बहुत सारे जानकारी को हम देंगे। सबसे पहले हम जानेंगे कि खांसी क्या होता है, ठीक है। खांसी एक नॉर्मली भाषा में अगर हम समझना चाहेंगे तो यानी कि खांसी एक ऐसा वर्ड है जिसमें क्या होता है, लोगों को बहुत खांसी होती है, खांसने की आवाज होती है और वो खांस करके परेशान हो जाता है। गले में सुरसुराहट होती है और सुरसुराहट होने की वजह से ये खांसी होना शुरू होता है, ठीक है। तो लंग्स में कोई भी प्रकार की इन्फेक्शन हो या तो ये ज्यादा करके निमोनिया केसेस में देखे जाते हैं। बच्चे में जो होते हैं वो निमोनिया केसेस होते हैं, ठीक है। निमोनिया पी से लिखते हैं, PNEUMONIA, ये बच्चों में होता है निमोनिया। इसके वजह से होता है, क्यों होता है, क्योंकि एक जो रहता है ना इन्फेक्शन होता है, इसके वजह से एक बैक्टीरिया होता है जो लंग्स पे डायरेक्ट अफेक्ट करता है। ये हमारा लंग्स हुआ। आप लंग्स को पूरा देख लें, ठीक है। लंग्स को पूरा देखें, उसके बाद में हम आपको पूरा जानकारी देंगे लंग्स के बारे में, ठीक है। ये लंग्स है, ये हमारा ट्रैकिया है, ठीक है। ये ट्रैकिया में दोनों साइड में ऐसे करके डिवाइड होकर के ऐसे करके डिवाइड हो गया, ठीक। तो ये लंग्स चेम्बर अलग होते हैं। अगर एनाटॉमी में अगर पढ़ना जाएंगे तो एनाटॉमी में क्या होता है कि राइट लंग्स के जो होते हैं वो होता है 2 लोब्स होते हैं, ठीक है, और लेफ्ट लंग्स में 3 लोब होते हैं, ठीक है। लेकिन हमको एनाटॉमी हल्का बहुत ज्यादा जरूरी है कि इसे पढ़ना ही जरूरी होगा। इसको हम कहते हैं ट्रैकिया, ठीक है। और इसमें 2 ट्रैकिया जो होता है वो 2 ट्रैकिया, इससे हवा अंदर आती है। जब हम सांस लेते हैं तो हमारी जो फैलती है, सिकुड़ती है सांस, यानी फेफड़ा खास करके, ये स्ट्रेप्टोकोकस निमोनी के कारण से। स्ट्रेप्टोकोकस एक बैक्टीरिया है, वो या तो गले में हो या तो आपका ट्रैकिया में हो या तो आपका लंग्स में अगर आ जाए तो वो क्या करता है, अपना टॉक्सिन को रिलीज करना शुरू होता है। जिससे क्या होता है कि हमारे लंग्स में, ठीक है, ये हमारे लंग्स में क्या होता है कि म्यूकस का प्रोडक्शन बढ़ जाता है और वही म्यूकस को हम लोग स्प्लिट आउट करते हैं, जो स्पूटम होता है, जिसको आप फहार बोलते हैं,
ठीक है। तो ऐसे करके जब आता है तो इसकी ब्रांच होती है, ठीक है, ये ब्रांच में ऐसे करके छिड़ जाता है, ये ब्रांच ऐसे करके बिछड़ जाता है, मतलब बढ़ जाता है। और ये लास्ट में इसका अगर बोला जाए तो एक ब्रांच में अगर हम इसको इतना सा उठा लेते हैं, इसको काट करके सेक्शन व्यू करते हैं, तो हमारा अगर ये ट्रैकिया हो गया तो ट्रैकिया क्या अल्वियोलर हो गया, ट्रैकिया हो गया, ट्रैक्यूलर हो गया, दो ट्रैक्यूलर हो गया, उसके बाद में अल्वियोली हुआ, ठीक है। तो अल्वियोली ऐसे ऐसे करके रहता है, ठीक है, बैलोन साइज का रहता है, ऐसे करके रहता है, तो इसको अल्वियोलर कहते हैं, ठीक है। अल्वियोलर, ये अल्वियोली हुआ एक ठो, और जो पूरे हो गए, ठीक है, उसको अल्वियोलर कहते हैं, यानी कि ऐसे ऐसे करके ऐसे हो गया, है ना। तो इसमें क्या होता है, एयर आकर के भरता है, यानी कि हम सांस लिए तो सांस एयर हमारा ऐसे करके O2 आया और इसमें भरा, इसमें भरा, इसमें भरा, इसमें भरा, इसमें भरा। अब इसी सेक्शन में क्या होता है, एक अल्वियोलर में ऐसे करके ऐसे होता है, जगह हुआ, इस जगह से क्या हुआ, हमारा ब्लड पास किया। यही क्या होता है, ऑक्सीजन जो रहता है वो इन कर जाता है हीमोग्लोबिन में, कैरी करके वो चला जाता है पूरे शरीर में। O2 हमारा चला जाता है ब्लड के साथ में, आरबीसी के साथ में, है ना। और यहाँ जो CO2 इधर से जो आती है, CO2 जो आती है, CO2 वो इधर आ जाता है, कहाँ पे, हमारा अल्वियोली में। ये अल्वियोलर से किस में चला जाएगा, अल्वियोलर में, और ये अल्वियोलर से लंग्स में क्या करेगा, ट्रैकिया, ट्रैकिया से हमारा माउथ नोज के थ्रू बाहर कर देते हैं, ठीक है। ये मैकेनिज्म होता है हमारा लंग्स। नॉर्मली क्या होता है, हमारे लंग्स में कोई इंफेक्शन नहीं होती है तब तक खांसी नहीं होती है, ठीक है। कभी कभी ऐसा होता है कि अगर आप कहीं गए तो पानी पिए, पानी पीने की वजह से तब से आपको खांसी हो गई, ठीक है। तो होता क्या चीज है, जिस जगह पे आपने पानी पिया वो आपका पानी प्रदूषित था, यानी कि वो पानी आपका गंदा था, जिसकी वजह से आपको क्या हुआ, ये बीमारी आपको लाई, यानी कि स्ट्रेप्टोकोकस उसमें मौजूद था। किसी भी बैक्टीरिया के कारण से कॉजेटिव जैसे आ जाता है, तो यहाँ तो रहने का जो जगह है ना, यहाँ से जो हमारा लंग्स में जो जगह है वो किसका जगह है, जगह है हमारा एक एयर रहने का, है ना। ये एयर को कंटेन करता है, जिसमें एयर क्या होता है, O2 रहता है, ऑक्सीजन रहता है, ठीक है। तो मेनली ऑक्सीजन का रहने का जगह पे अगर कोई बैक्टीरिया आ जाए, ठीक है, बैक्टीरिया अगर कोई आ जाए, ठीक है, तो वो क्या हो जाता है, मुश्किल में आ जाती है लंग्स। लंग्स क्या करती है, कंप्रेस करना चाहता है, सडनली वो कंप्रेस करता है। कंप्रेस करने से क्या सोचता है वो, कि बाहर करे, क्या हो, बाहर करे बैक्टीरिया को, लेकिन उसके साथ साथ में म्यूकस टॉक्सिन रिलीज किया जाता है बैक्टीरिया स्ट्रेप्टोकोकस के द्वारा। तो वो क्या होता है, ग्राम, ये जो बैक्टीरिया होता है वो ग्राम नेगेटिव बैक्टीरिया होता है, ठीक है। और ये बैक्टीरिया जो होती है वो होता है ऑक्सीजन के साथ में रहता है, यानी ऑक्सीजन की जरूरत होती तभी ये लाइव होता है, क्योंकि ऑक्सीजन का रास्ता है, इसलिए ऑक्सीजन को, जिसको कहते हैं एरोबिक बैक्टीरिया, है ना, एरोबिक बैक्टीरिया में ये ज्यादा रहता है, ठीक है। तो ये हमारा एनाटॉमी था लंग्स का, ठीक है। आगे हम चलेंगे, इलाज कैसे करते हैं, ठीक है। सबसे पहले इलाज करने से पहले ये चीज आपको जानना दिमाग में बहुत ज्यादा जरूरी होता है, ठीक है। अगर आप इसको जान गए तो आपके लिए आसान हो जाएगा किसी भी पेशेंट को ठीक करना, किसी भी पेशेंट को इलाज करना। और अगर आप कोई स्टूडेंट हैं तो आपको डायग्राम जरूर आना चाहिए कि लंग्स का क्या डायग्राम होता है, लंग्स में कितने लोब्स होते हैं, लंग्स में कहीं हाइलम का नाम जिक्र होता है तो वो हाइलम होता है इसमें, ये हमारा हो गया राइट का लंग्स, है ना, ये हो गया लेफ्ट लंग्स, यानी कि लेफ्ट लंग्स में हाइलम होता है। हाइलम क्यों होता है भाई, तो हाइलम इसलिए होता है क्योंकि यहाँ लेफ्ट साइड में एक तो हार्ट रहता है ना, हार्ट रहता है, इसीलिए यहाँ हाइलम प्रेजेंट होता है। इसके नीचे डायफ्राम रहता है, इसको जो यहाँ नीचे रहता है उसको डायफ्राम कहते हैं, है ना। तो ये डायफ्राम की वजह से यहाँ जो है सिकुड़ना फैलना ये चालू रहता है, ठीक है। अब रही बात कि हम इसके बारे में जानकारी प्राप्त कर लिए, दूसरी हम जानकारी प्राप्त करेंगे, इसको थोड़ा सा दिखा रहे हैं।
है ना। तो लंग्स में हम इसको जानना बहुत ज्यादा जरूरी है, क्योंकि हम कफ के बारे में जानकारी प्राप्त करना चाह रहे हैं। ठीक है, तो लंग्स में खांसी हुआ, म्यूकस का प्रोडक्शन हुआ। म्यूकस को प्रोडक्शन करने के लिए जब म्यूकस को बाहर करना है तो हमें दवा की जरूरत पड़ती है। ठीक है, और उस दवा से ही बाहर होता है। यानी कि ये कैसे हो रहा है, कफ हो रहा है ना। तो ये कफ हो रहा है। कफ क्यों हो रहा है भाई? कोई बैक्टीरिया या तो आपके गले में आ गया है या तो आपकी गला सूखी रही गई है, इसके वजह से ये कफ आपको हो रहा है। ठीक है, तो चलते हैं हम इसका रिव्यू तो हो गई है ना। तो रिव्यू मैं दिखा दे रहा हूं आपको। एक हमारे पास दवा है, देख रहे हैं, ये कफ सिरप है। ठीक है, अब देख रहे हैं इस दवा को, ये कफ सिरप है। ठीक है, कफ सिरप को कितना डोज में लेना है, कैसे खाना है, ये आपको इस वीडियो में पूरी जानकारी मिलेगी। आप वीडियो को बने रहें। ठीक है, तो हम सबसे पहले जानेंगे कि सिम्टम क्या क्या है। ठीक है, कफ होता है तो सिम्टम क्या है। कभी कभी क्या होता है, खून के साथ में कफ होना। ठीक है, तो वो क्या होता है, वो होता है टीबी का। ठीक है, टीबी में क्या होता है, ट्यूबरकुलोसिस बैक्टीरिया। हर तरफ कहता है टीबी, टीबी नहीं लिखता है, उसको कहते हैं टीबी, जो होता है माइक्रोबैक्टीरियम ट्यूबरकुलोसिस। ठीक है, यानी काउजेटिव एजेंट इसका है। क्यों होता है टीबी? टीबी इसलिए होता है क्योंकि आपको अगर 7 से 8 दिन तक खांसी है। ठीक है, आपको क्या है, 7 दिन तक खांसी है, 7 दिन तक जो है खांसी है। ठीक है, आपने इलाज नहीं करना है, क्या किया, चलो ठीक हो जाएगा, अपने से कुछ किया, छोड़ दिया। लेकिन क्या होता है, यही 15 दिन अगर चला जाता है, 15 दिन तक चला जाता है, डे तक चला जाता है, 7 से 15 दिन तक चला जाता है, तो इसका बैक्टीरिया जो रहता है ना, वो बैक्टीरिया रेसिस्ट करना लगता है। ठीक है, रेसिस्ट करने का मतलब होता है जो चीज आप दे रहे दवा, उसके ऊपर भी काम नहीं करना शुरू करता है। ठीक है, तो ये नॉर्मल चीज को अपना ये डीएनए को चेंज करके और बैक्टीरिया क्या करता है, आपके दवा पे बेअसर होना शुरू कर देता है। 15 दिन के बाद में अगर आप नहीं करवाते हैं इलाज, तो क्या होता है, ये टीबी यानी ट्यूबरकुलोसिस बैक्टीरिया उसमें प्रेजेंट हो जाएगा। ठीक है, और जो आप जानते हैं कि टीबी का जो कोर्स होता है, मैं आपको बता देता हूं जानकारी के लिए, 6 महीना। ठीक है, फर्स्ट ट्रीटमेंट होता है टीबी का। सेकेंड जो होता है वो आपको 9 मंथ। ठीक है, और उसके बाद में हमारी लगता है कॉल आ रही है। ठीक है, खैर कोई बात नहीं, तो इसको पहले बता देता हूँ, उसके बाद ही करते हैं। उसके बाद में होता है 1.6 मंथ। ठीक है, यानी कि 1.5 साल तक ये बीमारी सब चलता रहता है। ठीक है, और क्या होता है कि इतना दिन तक दवा खाने से बेहतर है कि आप 7 दिन जब आपको खांसी होता है तो तुरंत इसका इलाज कर लें। ठीक है, तो इसको बिठाते हैं। दूसरी बात यह समझना है कि कितना घातक होते जाता है। देख रहे हो, अगर छोटा सा कफ हो रहा है, अगर इलाज नहीं करवा रहे, आगे बढ़ जा रहा है, टीबी बन जा रहा है। ठीक है, इसमें क्या होता है कि इसको अब जो है सिम्टम पे आप समझ लीजिए क्या क्या सिम्टम होता है। किसी किसी को थूक में, खखार में अगर पीला पीला आ रहा है, तो वो समझ लीजिए कि वो 10 दिन से ज्यादा करके इसको कफ है और धीरे धीरे ये बढ़ रहा है। ठीक है, वहाँ जरूरी है मेडिसिन या डॉक्टर को दिखाना, जनरल मेडिसिन या जनरल सर्जन को, जनरल मेडिसिन जनरल सर्जन या जनरल फिजिशियन को बहुत ज़्यादा जरूरी है इसको दिखाना। क्योंकि अगर आप नहीं दिखाएंगे ना, तो होता क्या चीज़ है, ये यानी कि आपका डिजीज जो है वो बढ़ता जाएगा। ठीक है, इसीलिए इसको दिखाना बहुत ज़्यादा जरूरी होता है। ठीक है, और कफ अगर नॉर्मली कफ आ रहा है तो भी दिखा लेना बहुत ज़्यादा जरूरी, क्योंकि बीमारी बढ़ता जाता है ना, इसीलिए। उसके बाद में क्या होता है कि हम सिम्टम देख लिए। ठीक है, और हम रिव्यू अब देख लिए कि रिव्यू क्या
घरवान आता है, जिसे आप देख लेते हैं। एक कफ है, देखिए इसका नाम होता है कफ एक्सेल, कफ एक्सेल सिरप, ठीक है, ये सिरप है। हाँ, तो ये सिरप में 60 ml रहता है, ठीक है। इसके जो अगर हम बात करेंगे कंपनी, जो कंपनी इसको बनाती है वो वेल्स एंड हेल्थ की है, ठीक है। और इसकी जो प्राइस है 24 रुपये 50 पैसे ऐसे करके, ठीक है। इसमें जो केमिकल होती है वो एम्ब्रोक्सल साल्बुटामोल और गुआइफेरिसिन सिरप का कंपोजिशन है इसका, ठीक है। तो हम ये डोज के बारे में बात करें तो इसमें जो होता है वो पेशेंट के अनुसार से इसमें डोज जो जरूरत पड़ती है वो एज होना बहुत ज़्यादा जरूरी है, ठीक है। कितना दिन से खांसी है ये जानना बहुत ज़्यादा जरूरी है, ठीक है। और डोज हो गया, एज होना चाहिए और वेट, ठीक है। वेट देखते रहना है कि वेट आपका घट तो नहीं रहा है। अगर वेट घट रहा है यानी कि आप जा रहे हैं किस दिशा में, जा रहे हैं टीबी यानी ट्यूबरकुलोसिस बैक्टीरिया यानी टीबी होने का चांस आपको हो रहा है। इसलिए फर्दर तुरंत जो है सो टीबी के लिए आप AFB ये टेस्ट बहुत ज्यादा जरूरी है करवाना, ठीक है। अब क्या होता है, रिव्यू हो गया। अब साइड इफेक्ट के बारे में, ठीक है। तो साइड इफेक्ट में आपको माथा दर्द, ठीक है, अगर आप दवा को बढ़िया से नहीं ले पा रहे, ठीक है, तो अगर दवा आप खा रहे हैं, है ना, तो दवा खाने से क्या होता है कि अगर आप बिना सजेस्ट किए हुए, बिना डॉक्टर के दवा खा रहे हैं तो आपको हेड एच यानी कि सर में दर्द, ठीक है। नौजिया मतलब वोमिटिंग जैसा, यानी कि जी नितलाना, वोमिटिंग होना, वोमिटिंग भी हो सकता है, ठीक है, और उल्टी भी हो सकता है। डिजीनेस यानी चक्कर देगा, या अगर आप अपने मन चाहे से दवा खा रहे हैं, आप किसी डॉक्टर की सलाह नहीं ले रहे हैं तो, ठीक है। उसके बाद में आपको जो है डाइजेशन में प्रॉब्लम हो जाएगा, डिजीनेस होगा, जिसको चक्कर आना इसमें भी कहते हैं। पाल्पिटेशन होता है हार्ट में, जैसे धड़कन बढ़ जाना, तो धड़कन में थोड़ा सा इंक्रीज होना या डिक्रीज हो जाना, अचानक उड़ा जैसा लगना, ठीक है। और इंडाइजेशन भी होता है। इंडाइजेशन का मतलब होता है अपच होना, ठीक है। अगर आप इस बिना जाने हुए, ठीक है, बिना जाने हुए इस दवा को अगर आप ले रहे हैं तो ये आपको हेड अटैक हो गया, ठीक है, माथा में दर्द हो गया, वोमिटिंग होना, उल्टी होना और चक्कर देना, ठीक है, उल्टी होना, ठीक है, और आपको पल्पिटेशन, घबराहट होने लगना, ठीक है, पचना नहीं, ये सब सारा हो सकता है।